हेलो अस्सलाम वालेकुम ऑल व्यवर्स कैसे हैं आप लोग अली मुनवर आपके प्रेजेंटर आपकी कदरत में हाजिर है और मैं मौजूद हूँ गुजशत से पेवस्ता वीडियो में सब्जी मंडी के सामने न्यू सब्जी मंडी आ, इस सब्जी मंडी में आने के दो बड़े मकसद थे एक तो सब्जी मंडी को ही रिकॉर्ड करना और दूसरा मकसद था कि यहाँ पर एक दीनी शख्सियत बाबा कम्बल पोष का मज़ार भी है लोग जमा हो जाते हैं जहां भी हम जाते हैं भीड़ लग जाती है भाई ठीक है न तो पीछे कोयटा होटल और थोड़ा सा इस तरफ हम जाएंगे तो पीछे एक मार, मार भी शादी हॉल भी है लॉन भी है लेकिन हमने जाना है सब्जी मंडी के अंदर अगर आप फर्स्ट टाइम हमारी वीडियो पर आए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मीरपुर खास की हर गली हर मोहल्ला हर छोटी से बड़ी चीज बिना रंगो नस्ल की तमीज किए आप तक पहुंचाना हमारा मिशन है तो आपके प्रेजेंटर अली मनोवर आपको लिए चलता है सब्जी मंडी तो सब्जी मंडी के अंदर चलते हैं अभी इस वक्त क्या बिक रहा है सुबह के ग्यारह साढ़े ग्यारह बज चुके हैं जैसे हम लोग सब्जी मंडी के अंदर इंटर हुए हैं तो टमाटर हैं पेटियों में कैद किए जा रहे हैं यकीनन ये यहाँ से बाहर शिफ्ट होंगे किसी और मंडी में जाएंगे कराची जाएंगे हैदराबाद जाएंगे या पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में कहाँ जाएंगे ये तो जो पैक कर रहे हैं उन्हीं से पूछ रहे हैं थैलियों में पैक होकर आए हैं या कट्टों में पैक होकर आए हैं लाल पीले और हरे टमाटर सर लेवल है सर अब आपको अब आपको पहचान में आ रही है क्या चीज है सर ये टमाटर है पैक हो रहे हैं थैलियों में अरे तेरी भर लेते हैं भाई शाहरुख खान लग रहा है तू तो शाहरुख खान तो ये जो माल यहाँ पैक हो रहा है तो पैकिंग करने वाले बता रहे हैं कि ये थैलियाँ लाड़काना चली जाएंगी ठीक है भाई ठीक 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 यहाँ पर लाड़काना का माल पैक हो रहा है और यहाँ पर ये यह कह रहे हैं भाई के भावलपुर जाएगा भाई को तो दिखाओ भाई को दिखा दिया भाई भाई कैसा है भाई अल्लाह का शुक्र नाना पार्टी कर लग रहे हो भाई बिल्कुल जबरदस्त तो ये कहाँ जा रहा है ये भावलनगर भावलपुर भावलनगर और भावलपुर ये पेटियां पैक होके जाएंगी तो एक पेटी वैसे कितने की मार्केट में बिक रही है भाई यहाँ तो महंगा बिक रहा है वहाँ हमारा सस्ता बिक बिगड़ा गवर्नमेंट को चाहिए ईरानी बॉर्डर बंद अच्छा बॉर्डर सील करें तो अपने टमाटर की वैल्यू है भाई यहाँ पर लोगों को शिकायत भी है कि बाहर से जो चीजें आ रही है खासतौर पर ईरान से तो यहाँ की जो लोकल मार्केट है लोकल ग्रोवर है जो फार्मर है वो परेशान हो रहा है इससे तो फिलहाल तो जितना मैंने अभी सब्जी मार्केट में घुसा हूँ आया हूँ दाखिल हुआ हूँ तो हर तरफ टमाटर की बाहरें नजर आ रही है ये सब यहाँ पर टमाटर है ये फ्रूट फार्म है नहीं फ्रूट फार्म नहीं फ्रूट मार्केट है क्योंकि टमाटर जो है तो यहाँ पर तो सिर्फ मुझे टमाटर ही टमाटर नजर आ रहे हैं आपसे एक सवाल है आप मुझे बताइए कि फ्रूट में टमाटर जो है वो फ्रूट में शामिल होता है या सब्जी में ये मिलियन डॉलर क्वेश्चन है कि टमाटर जो है ये सब्जी है या फ्रूट है हाँ भाई टमाटर सब्जी है फ्रूट है फ्रूट फ्रूट है भाई ये तो कह रहे हैं कि टमाटर फ्रूट है क्या ख्याल है छोटे फ्रूट है टमाटर सब्जी है सब्जी है सब्जी है आपका क्या ख्याल है भाई टमाटर फ्रूट है सब्जी है सब्जी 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 भाई डिस्ट्रीब्यूट मिल रहा है हमें दो तीन मुख्तु किस्म की राय मिल रही है वो कह रहे हैं भाई सब्जी जो है वो फ्रूट है टमाटर जो है फ्रूट है या फिर टमाटर सब्जी है हाँ भाई क्या कह रहे हो इधर इधर सामने इधर मेरी बना तेरी बना रहे थे टमाटर सब्जी है फ्रूट है टमाटर सब्जी फ्रूट है नहीं सब्जी है या फ्रूट है ये टमाटर है ये ये फ्रूट है या सब्जी है सब्जी है ये भी कह रहे हैं सब्जी है सब्जी है सब्जी है चल ठीक है ये तो अंदर दाखिल होते ही तो हर तरफ आप देख रहे हैं कितने बड़े पैमाने पर जो है वो टमाटर है पैक हो रहा है शहर में तो बिकेगा बिकेगा इसके अलावा पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में ये जाएगा सवाल मेरा आपसे फिर वही है कि टमाटर सब्जी है या फ्रूट है अंदर जाना है हमने जहाँ पर सब्जी बिक रही है एक शिकायत है टमाटर के जितने भी बिजनेसमैन हैं आड़ती हैं ग्रोवर हैं जो भी फार्मर उनको एक शिकायत है क्योंकि बाहर से टमाटर आ रहा है तो हमारे मुल्क में पैदा होने वाले टमाटर की शायद उतनी अच्छी नहीं कीमत नहीं मिल रही तो ये परेशानी है और उनका मुताबा भी यह है कि ईरान से खास तौर पर आने वाला जो टमाटर है उसे बंद किया जाए ताकि हमें कुछ मुनासिब पैसे मिल पाए अपने टमाटर के तो अब मैं जा रहा हूँ जहां प्रॉपर सब्जी इसमें तो हमें इख्तिलाफ है कि ये फ्रूट है या सब्जी है तो जहां पर सब्जी की फरोख्त हो रही है तो ये है सब्जी फरोख्त करने वाली जगह लेकिन सुबह के औकात में लोग ज्यादातर सब्जी खरीद के ले जाते हैं अब जो है वो रश कम हो गया है तो कुछ जानने वाले हमारे भी मिल जाते हैं भाई जगह जगह हमें तो हर तरफ सब्जी कुछ अर्सा पहले तक ये हुआ था कि जैसे जमीनें जो थी वो काबिल काश नहीं रह पाई थी क्योंकि बारिशों की वजह से मसाइल पैदा हो गए थे तो सब्जी महंगी भी हो गई थी अब क्या सूरत हाल है सब्जी अफोर्डेबल तो मेरा ख्याल है हर तरफ यही शिकायतें है कि अभी अफोर्डेबल नहीं रही महंगी हो गई है गोश्त के भाव चल रही है सब्जी तो क्या रेट चल रहे हैं सब्जी के पूछ लेते हैं कोई बताएगा तो भाई कोई बताएगा सब्जी के क्या रेट चल रहे हैं कोई बताएगा वो भाई कह रहा उसको भाई हाँ आप बताएं क्या क्या रेट चल रहे हैं सबसे सस्ती सब्जी आलू पचास रूपये किलो है आलू पचास रूपए किलो है वाला अच्छा टमाटर सत्तर रूपये किलो है टमाटर सत्तर रूपए किलो अदरक रसन तीन सौ रूपये किलो है और मटर मटर एक सौ बीस एक सौ बीस रूपए किलो एक सौ बीस अच्छा यहाँ पर सौ एक सौ बीस है मार्केट में वैसे रेट होगा यही रेट होगा सेम यहाँ भी सेम है तो फायदा क्या फिर सब्जी मंडी आने फायदा ये जो गली में जो ठेले बेचते हैं उनसे फायदा होगा को उनसे थोड़ा अच्छा रेट है यहाँ पर ठीक आ जाने पिलवा के लेके जाते हैं कितने की गठी है बीस रूपये बीस रूपए की गठी है ये कितनी बड़ी गठी है दिखाना एक किलो की एक किलो की गठी है ये एक गठी ये होलसेल का रेट है हाँ तो भाई ये होलसेल का रेट है ठेलों पे हो सकता है आपको थोड़ी महंगी मिलेगी भाई बता रहे थे भाई होलसेल का ये होलसेल का रेट है भाई हाँ वहाँ से दो चार रूपए आपको महंगी मिलेंगी ठीक है ठीक है दुनिया के मुख्तलिफ मक में मुख्तु रंगों की शिमला मिर्च होती है हमारे पास तो सिर्फ ग्रीन है भाई हरे वाली और ये वाली मिर्ची सर ये पकोड़ा मिर्ची ये जर्मन है जर्मन जर्मनी से आई है जर्मनी से क्या रेट है इसका साठ रूपए किलो साठ रूपए किलो और शिमला का शिमला पचास रूपए किलो पचास रूपये किलो साठ रूपए किलो शलजम क्या है शलजम है ये ये कितना रेट है ये चालीस चालीस रूपए किलो गोभी गोभी साठ रूपए किलो साठ रूपए और ये क्या है तोरी तोरी अस्सी रूपये किलो अस्सी रूपए किलो ठीक है ये होलसेल के रेट है होलसेल के रेट ठीक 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 いやだよ。いやいや ऑल व्यूवर्स आपने देखा न्यू सब्जी मंडी कुछ फर्क होता है रेट में होलसेल का और मार्केट में अच्छा मैं ये पहले समझता था कि शायद कुछ आधो आध आद का फर्क होता है लेकिन ऐसा नहीं है भाई दस बीस उर्थ, रुपये का ही मार्जिन है मैंने होलसेल के रेट भी पूछे हैं तो जिन सब्जियों के रेट सौ रुपए हैं मार्केट में आपको गली मोहल्ले में एक मिल जाएंगी एक मिल जाएंगी तो कुछ तो उनका भी हक है कि वो इतनी मेहनत करते हैं गली मोहल्लों में घूमते हैं सब्जी मंडी में जहाँ कुछ फायदे हैं आपको कम कीमत में चीजें मिलती हैं वही कुछ मसाइल भी हैं यहाँ एक तो सफाई का सबसे बड़ा नाकस इंतजाम है सफाई का वो मैार नहीं है और दूसरी सबसे बड़ी चीज जो यहाँ पर ये यह, जो सब्जी मंडी का शेड है इसकी छत सर हमें अक्सर शिकवा रहता है और इस बात में काफी सच्चाई भी होती है कि जो गवर्नमेंट के कॉन्ट्रेक्टर होते हैं वो शायद मटेरियल जो है वो है वो हल्के वाला इस्तेमाल करते हैं तो वही छत जो हमने अपने घर की बनाई है वो पचास साठ सत्तर साल तक सर्वाइव करती है लेकिन गवर्नमेंट की बिल्डिंग इधर बनाकर हमने हवाले की इंतजामिया के और दो चार साल के बाद या पहली बारिश के बाद ही छतें टपकना या मटेरियल वहां से प्लस्तर टूट कर गिरना ये आए दिन की रोजमर्रा की चीजें हमें नजर आती रहती हैं तो यहां भी है और सब्जी मंडी के जो लोग यहां पर काम करने वाले हैं उनकी ये शिकायत है तो आप देख रहे होंगे सर देखा आपने तो ये छतें टूट फूट का शिकार है इससे पहले कि कोई बड़ा हादसा पेश आ जाए और उसके बाद सफ़े मातम बिछे हम लोग हाय हाय करें और कंपनसेट करने की कोशिश करें लोगों को कुछ मुआवजा देने की कोशिश करें तो मेरी जान मैंने क्या कहना है आप सब जानते हैं कि पैसा इंसानी जान का नेमुल बदल नहीं हो सकता ठीक है ये वो दोस्त हैं जिन्होंने हमें बताया कि भाई छतें टूट फूट का शिकार हो रही हैं तो हमने ये बात आप तक पहुंचाई हो सकता है मुख्तदर हलकों तक इंतजामिया तक ये बात पहुंची मंडी तो आपने देख ली अब मुझे जाना है बाबा कंबल पोष के मजार सब्जी मंडी और बाबा कंबल पोष का मजार ये दोनों एक ही वीडियो में आप देख पाएंगे क्योंकि ये साथ ही मुतसिल है और मेरे दिल में ख्वाहिश भी थी कि मैं जब भी सब्जी मंडी को रिकॉर्ड करने आऊं तो साथ में बाबा कंबल पोष को भी हम लोग रिकॉर्ड करें आ, उनके अकीदतमंद उनके मुरीद न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में फैले हुए खासतौर पर निज़ामी सिलसिले निजामुद्दीन औलिया से जो सिलसिला शुरू हुआ ये उनके खलीफा है आ, उनकी तरफ से वो जो एक सिलसिला एक नस्बत होती है ये कहा जाता है कि उनकी, उनके उनके खानदान से आ, इनका ताल्लुक है या उनसे रिलेशन है ठीक है ना इस वजह से ये कम्बल पोष निज़ामी कहला तो चलते हैं आ, उनके मजार पर ये हिस्सा आप सब्जी मंडी वाली वीडियो में देख पाएंगे आ रहा था मैं तो एक चेहरा नजर आया जिनकी आंखों में शनासाई थी चमक थी थोड़ी सी मैंने कहा ये बंदा मैं तो इस इलाके में पहली बार आया हूं हो ना हो बिवर हो कोई तो तारुफ हुआ तो वाकई वो व्यवर निकले कह रहे हैं सर फैन है सर बहुत शुक्रिया हम आपके फैन है सर आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया मैंने अभी तक नाम नहीं पूछा इनका सर नाम क्या है गुलाम साबिर गुलाम साबिर गुलाम साबिर परवरदिगार आपको खुश रखे थैंक यू यार जुड़े रहे मीरपुर खास को एक अलग शनाथ दे रहे हैं एक नए तरीके से एक्सप्लोर कर रहे हैं बहुत शुक्रिया आपका थैंक यू थैंक यू बहुत अच्छा काम कर रहे हैं थैंक यू बिल्कुल काम कर रहे हैं आप यहाँ रखें इन थैंक यू सर थैंक यू बहुत शुक्रिया तो जी मैं पहुंच चुका हूं कम्बल निज़ामी बाबा उनके मज़ार के सामने सब्जी मंडी से मुतसिल ही ये मज़ार है दरगाह निजामी बाबा कम्बल पोष रहमत हजरत सैदना व मौलाना निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही सुल्तान जी रहमुल्ला दहली आप में से बहुत सारे लोग जानते होंगे निजामुद्दीन औलिया बड़ी मशहूर दरगाह बड़े मशहूर वलीउल्ला दिल्ली के अंदर उनका मजार है और उसी सिलसिले से ताल्लुक है निजामी बाबा कम्बल का अंदर मौजूद है हम आ, निजामी बाबा कम्बल के नाम से मशहूर है लेकिन असल नाम इनका अली अकबर निज़ामी बाबा कम्बल पोष महबूबा इलाही जो निज़ामुद्दीन औलिया है मैंने कहा था ना कि उनके खानदान से तो उनकी जो हमशीरा थी निज़ामुद्दीन रहमतुल्लाह रहमत तो ला की तो उनकी आल से उनकी नस्ल से इनका ताल्लुक है तो ये कहा जाता है कि चंद ही लोग अपने नाम के साथ निज़ामी लगा सकते हैं नस्बत इस वजह से कि वो उनकी नस्ल से उनके खानदान उनकी आल से हों तो उन्हीं में से ये शख्सियत है मिरपो खास में मदफून है ना सिर्फ मिर्प खास में बल्कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में कराची से भी मुझे याद है हमारे एक व्यूवर ने कभी कहा था कि यार बाबा कम्बल पोष की दरगाह हमें दिखाएं उनका मजार दिखाएं तो काफी दिन हो चुके मैं उनसे माजरत खा हूं कि बहुत दिनों के बाद उनकी ख्वाहिश पर हम लोग अमल करने की कोशिश कर रहे हैं और इंडिया के अंदर भारत के अंदर दहली के अंदर बल्कि निज़ामुद्दीन औलिया रमतल के अकीदतमंद चाहने वाले तो पूरी दुनिया में फैले उन्होंने उनकी क्या शख्सियत थी उनकी क्या करामत थी उनका क्या कंट्रीब्यूशन था हिंदुस्तान में लोगों को इस्लाम की तरफ रागब करने का तो उनके लिए तो सर किताबें भरी पड़ी आ, जैसे ही हम लोग अंदर दाखिल होते हैं तो सबसे पहली जो कब्र हमें मरकज नजर आता है वो सैयद अली जावर निज़ामी बाबा कम्बल ये बाबा कम्बल के साथ ज्यादा थे आ, तो ये उनका मरकज है और उसके बाद एक तरफ मुझे धुमे उठते हुए नजर आ रहे हैं तो लंगर खाने का इंतजाम भी यहां होता है और हर जुम्मे को खास तौर पर आ, असर के बाद यहां पर लंगर होता है बिलानागा चलते हैं अंदर फातिया पढ़ते हैं और आपको अंदर से दिखाते हैं एक चीज मैं और बता दू ये जो इनके मज़ार का जो स्ट्रक्चर है बेरोनी वो सारा वही है जो निजामुद्दीन औलिया अलैह का मज़ार का जो स्ट्रक्चर है बिल्कुल उसी बुनियाद पर इसे बनाया गया है अल्लाह याहिर मजार के साथ ही मल्हे का जो मुकाम है ये मस्जिद के लिए वक्फ है और उसके साथ पीछे लंगर खाना ये है लंगर खाना एक देख तो चढ़ी हुई है और शाम में वैसे यहां लंगर होता है जैसा कि मैंने बताया था कि हर जुम्मे को लंगर होता है और स्पेशलिस्ट यहां पर यह है कि हर जुम्मे को लंगर जो होता है वो हलीम शरीफ हाँ हर जुम्मे को असर के बाद ना आ, असर के बाद जो यहाँ के मुंतजिम है यहाँ के खिदमत गुजार हैं बाबा निज़ामी कम्बल पोष के निजामी बाबा कम्बल पोष के तो बता रहे हैं कि हर जुम्मे को असर के बाद यहां पर होता है हलीम का है। एक चीज और मैं वाजह कर दूं यहां पर आपको दरवाजे पर ही लिखा हुआ नजर आएगा खुवान का दाखिला मना है तो यहाँ पर सिर्फ मर्द आ सकते हैं खातिन के लिए अगर वो बाहर या फिर अपने घर पर बैठ करी तो हो सकता है आ, अकीदत तो कहीं से भी रखी जा सकती है भाई पूरी दुनिया में आप कहीं भी हो तो अकीदत और उनकी तालीमत पर अमल करना तो वो तो हर जगह से मुमकिन है अच्छा एक चीज़ मैं और वजात कर दूं जो यहां मुझे खिदमत गुजारों ने बताया कि ये जो हमने बताया था अली यावर निज़ामी कम्बल पोष उनके साहबजादे थे तो उनका ये मज़ार है यहां पर सबसे पहले बाबा निज़ामी जो कम्बल पोष थे जब उनका विशाल हुआ 2001 में 23 रमजान को तो उन्हें यहां पर इनफेक्ट ये मुकाम था उनका आराम फरमा वो यहां थे लेकिन बाद में लहद में पानी आ गया सेम थी तो यहां से उन्हें तीन साल के बाद मुंतकिल करके यहां जो है वो आसुदा खाक किया गया उसके बाद ये जो जगह थी उनके साहबजादे ने अली अलीवर ने कहा कि ये जगह मेरे लिए मखसूस कर दी जाए तो मेरा अगर कभी इंतकाल विशाल हो तो मुझे यहां दफना दिया जाए तो उसके बाद जब उनका विशाल हुआ तो उन्हें यहां मतफून किया गया और ये फिर दरगाह जो है निजामी बाबा कम्बल पोष उनके हिस्से में आई ठीक है जी थैंक यू बहुत शुक्रिया जितने भी अकीदतमंद हैं निजामी बाबा कंबल पोष के उनके लिए तो खसूस हदिया है ये वीडियो बाकी और भी जितने हमारे मेहरबान हैं जो मिर्पो खास के मुख्तलिफ इलाकों से सर वाबस्ता रहे हैं तो उनके लिए भी सर दिलचस्पी का बायस होगी इन्फॉर्मेशन तो हमारी जितनी होती है आपको पता ही है आप हमारे साथ मिलकर हमारी इन्फॉर्मेशन में भी इजाफा करते हैं उसके लिए तो मैं आपका शुक्रगुजार गुजारूँ आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू सर आप हमारे साथ जुड़ रहे हैं और खुशखबरी है कि जो मेहनत हमने तीन साढ़े तीन चार महीने पहले शुरू की थी कि हम अपना टारगेट पूरा करें दिसंबर का मंथ चल रहा है दूसरे हफ्ते का आगाज हो रहा है दिसंबर के तो हम लोग बहुत करीब हैं सर सर मुझे बहुत खुशी हो रही है इस बात की बल्कि इस बात पर यकीन तो पहले ही था और पुख्ता तर हो गया है कि जो शख्स मेहनत करता है और मोहब्बत देता है उसके बदले में उसे मोहब्बत पक्का मिलने वाली है मेहनतें पे बैक जरूर करती हैं वापस लौटकर जरूर आपकी तरफ आती हैं तो आपकी मोहब्बतों की वजह से आपकी दिलचस्पी की वजह से आपके खुद सब्सक्राइब करने और दोस्तों तक हमारी वीडियोस को शेयर करने की वजह से हम 2023 में जो हमने रेजुलेशन 22 में ली थी कि 2023 के एंड में हमने ये करना है सर हम उसके करीब पहुंच चुके अराउंड द कॉर्नर बिल्कुल सर कोने पर खड़े हुए कामयाबी चंद कदम दूर है और यकीन आपका यह साथ हमारे साथ रहा जो कि रहेगा तो हम ये मंजिल जरूर हासिल करेंगे एक बार फिर से वही गुजारिश अच्छा लगे काम कुछ कनेक्टिविटी फील हो ऐसे मत कीजिएगा सर छोड़ दीजिए अगर कोई ताल्लुक लगे आपको मेरी बातों से कनेक्टिविटी हो मेरे एक छोटी सी काविश से कनेक्टिविटी महसूस हो कोई ताल्लुक महसूस हो खुद तो आपने सब्सक्राइब कर लिया है अगर बिना सब्सक्राइब किया देखने तो सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों तक जरूर भेजिएगा वीरपुर खास को पूरा रिकॉर्ड करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज